तीसरे टाइप का कंपोनेंट क्या है? ओपन कंपोनेंट। क्या है? ओपन। ओपन का मतलब कंपोनेंट सीरीज पे लगा है। किस पे लगा है? पैरेलल में लगा है तो कोई समस्या नहीं। ये कंपोनेंट जैसे एक सारा प्लस से कनेक्टेड है, एक सारा माइनस से कनेक्टेड। ओपन का मतलब 20 से आधा आधा हो गया। कई बार देखे कंपोनेंट जले हुए, आधा टुकड़ा इस साइड और आधा टुकड़ा इस साइड, देखे हो कभी? हाँ, कई बार सर्किटों में देखने को मिल जाते हैं। और कई बार क्या होता है कि ये बाहर से दिखने में तो एक जैसा लगता है, लेकिन अंदर क्या है? अलग अलग रहता है। तो पैरेलल में लगा है तो कोई समस्या नहीं, तो भी वोल्टेज जाएगा, कोई समस्या नहीं। लेकिन अगर सीरीज में कंपोनेंट लगा है तो कंपोनेंट बाहर में देखने में कैसा दिखाई देगा? सही दिखाई देगा। देखो ध्यान से देखो कैसा दिख रहा है, और ये अंदर से कैसा हो चुका है? खराब हो चुका है। ये